इन जनाब से मिलिए, ये हैं हमारे टुट्टू भाई साहब। वैसे देसी नाम पे मत जाइए, बिल्कुल हाइब्रिड है ये, आई मीन बिल्कुल विदेशी। जनाब हमारे काफी शौकीन हैं, पिज्जा तक को नहीं छोड़ते यार। वैसे बस और 1 महीने बाद ना इनके 4 साल पूरे होंगे। क्या जेंडर जानना है? इसमें ना काफी झोल है, आगे चल के बताऊंगा। एक काम करते हैं, शुरू से सुनाता हूं इनकी कहानी, मेरी जुबानी। यार दिन था सुहाना और हम भी दीवाने पहुंच गए टुट्टू की खोज में चेन्नई के एक पेट शॉप में। अब इतने वैरायटीज देख के कोई भी कंफ्यूज हो सकता है। वैसे ये कंफ्यूजन जल्द ही दूर हो गई प्राइस टैग्स देख के, बेस्ड ऑन वैरायटीज, बेस्ड ऑन ब्रीड्स, कलर्स। लेना तो था हमको सबसे सस्ता वाला। अब खुद ही देख लो किसको उठा लाए हम फाइनली। आजा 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 गुस्सा हो गया गुस्सा हो गया गुस्सा हो गया। आजा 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 ये स्टेप अप स्टेप अप स्टेप अप स्टेप अप आएगा आएगा स्टेप अप। हाँ वो थोड़ा सॉफ्ट नहीं है। वैसे ये टुट्टू नहीं है, मुझे लगा आप कंफ्यूज ही हो गए होंगे, पता था। वैसे हमने ना यहाँ पर एक गलती कर दी थी, हमें चाहिए था कोई एक पेट जो हमारे साथ इंटरेक्ट करे, ये करे वो करे। ये तो भाई साहब पास आने से रहे, करीब 1 हफ्ता तक कोशिश किया, तब भी घंटा नहीं आई ये। तो हम घूम फिर के फिर से पहुंच गए पेट शॉप, बच्चे की खोज में, आई मीन टुट्टू के खोज में। आइटम ये है हमारा टुट्टू। अब देखो कितने शौक से खेल रहा है, ऐसे लग रहा है कि काट के वो ड्रैगन को ही मार देगा। वैसे ये अभी 18 दिन का है। काफी ओरिड थे इसको रखने के लिए, आई मीन इसको हैंड फेड अलग से करना पड़ता था दिन में 6-6 बार, और उसका टेम्परेचर कंट्रोल करके उसको रखना पड़ता था। तो एनीवेज अब देखिए अभी कुछ कुछ टुट्टू के स्नैप्स आएंगे एज द डेज गोज बाय। हाँ that's it, that's good. टुट्टू आ रहा है? Come here, Dodo. I'm waiting for a better day. I get to see your face. I'm hoping that you feel the same. Come here. How long will I be waiting? How long will I be waiting?
be with you all of the time. Right now, I'm waiting for a better day, and I get to see your face. I'm hoping that you feel the same. How long will I be waiting? How long will I be waiting? How long will I be waiting? Come here. Come here. Know that it light. I haven't seen the sun in a while. No. And I miss your side. I wanna be with you all of the time. Right now, I'm waiting for a better day, and I get to see your face. I'm hoping that you feel the same. How long will I be waiting? How long will I be waiting? How long will I be waiting? How long? How long? How long? अब तक तो हमें यह समझ में आ गया था कि ही नीड्स ए पार्टनर। इतने बड़े घर में कब तक खिलौनों से खेलेगा भला? यार टुटू की लाइफ स्टोरी बताते बताते टाइम का पता भी नहीं चला और वीडियो इतना लंबा हो गया। और मिलवाना था मुझे और भी बहुत सारे किरदारों से। तो एक काम कर सकते हैं, मैं फिलहाल आपको नेक्स्ट वीडियो का ट्रेलर दे सकता हूं और उन किरदारों की थोड़ी थोड़ी झलक भी दिलवा दूंगा, बट आपको उन किरदारों से मिलने के लिए नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करना पड़ेगा। सो गाइस, वीडियो पसंद आया तो डेफिनेटली एक लाइक तो बनता है, बहुत मेहनत लगी है। और अगर आप चैनल पे नए हो तो डेफिनेटली डू सब्सक्राइब अस एंड स्टे ट्यून्ड विथ आवर लाइफ ThreadLyf।